नमस्कार किसान दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल कृषि मंत्र में, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं खेती किसानी, पशुपालन और तकनीकी से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें, ताकि किसान अपने फसलों और पशुओं का बखूबी ख्याल रख सकें और अपने मुनाफे को बढ़ा सकें। दर्शकों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, ताकि हम आप तक पहुंचा सकें खेती, पशुपालन और तकनीकी से जुड़ी नई नई जानकारियां। साथ ही इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। किसान दर्शकों, अगर आप व्यवसाय करना चाहते हैं तो डेयरी फार्मिंग आपके लिए सबसे अच्छा विकल्प साबित हो सकता है। डेयरी फार्मिंग का बिजनेस किया जाए तो एक महीने में लाखों की आमदनी हो सकती है। इसके अलावा आप गाय के घी, खोवा आदि को भी लोकल मार्केट में अच्छे दाम पर बेच सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं गाय पालन की तैयारी कैसे करें। जब कभी आप डेयरी फार्मिंग का बिजनेस करने की सोचें तो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन सी नस्ल की गाय सबसे ज़्यादा दूध देती है, किस नस्ल की गाय का बछड़ा दूध का उत्पादन करने के लिए जल्दी बढ़ता है, या फिर पुरुष बछड़े को आप कितना बेच सकते हैं। इन सभी बातों को अच्छे से पता कर लेना चाहिए। गाय को अपने शहर के जलवायु के अनुसार ही खरीदना चाहिए, ताकि वे आपके शहर की जलवायु को बर्दाश्त कर सके। इसलिए बेहतर होगा कि गाय आप अपने शहर से ही खरीदें। आपके लिए ये जानना बेहद ही जरूरी है कि किस नस्ल के दूध के लिए स्थानीय मांग ज्यादा है। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि वो कौन सी गाय हैं जिनके दूध की मांग सबसे ज्यादा रहती है। जर्सी गाय। ये गाय पीले लाल रंग की होती है और इनमें मिल्क प्रोडक्शन की क्षमता भी बहुत अच्छी होती है। साहीवाल गाय। यह एक देसी गाय होती है और ये गाय प्रतिदिन में 10 से 13 लीटर दूध देती है। सबसे अच्छी बात तो ये है कि इसे पालना आसान है और इसमें बीमारियां भी कम होती है। गिर गाय। ये गाय दूध देने के लिए बहुत ही अच्छी होती है। ये प्रतिदिन लगभग 5 से 7 लीटर दूध देती है। ये गाय नियत टाइम पर बछड़े को भी जन्म देती है। लाल सिंघी गाय। यह गाय दूध उत्पादन के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। ये कम खुराक में भी अपने शरीर को अच्छे से रख लेती है। इसके दूध की मांग भी काफी अच्छी रहती है। थरपाकर गाय। इस गाय की खुराक भी बहुत कम होने के बावजूद ये मिल्क प्रोडक्शन में अच्छी होती है। यह बिल्कुल देसी गाय की तरह होती है। इसे पालना तो आसान है ही, साथ ही रखरखाव भी काफी कम है। राठ गाय। ये गाय भी कम खाती है और दूध ज्यादा देती है। देवनी गाय भी दूध का उत्पादन बहुत अच्छा करती है। तो चलिए अब जान लेते हैं सबसे महत्वपूर्ण बात, यानी गाय रखने की जगह कैसी होनी चाहिए। जब भी आप डेयरी फार्मिंग का बिजनेस करने की सोच रहे हो तो सबसे पहले आपको गायों को रखने के लिए जगह की आवश्यकता होगी। गाय को रखने के लिए ऐसी जगह का चयन करना चाहिए जो मेन मार्केट से ज्यादा दूर ना हो और उस जगह पर ट्रांसपोर्ट की भी सुविधा अच्छी हो। भले ही आप बिजनेस 2 या 3 गाय से ही शुरू करें, लेकिन जगह का चुनाव इतना बड़ा जरूर रखें जिससे आप फ्यूचर में और भी गाय वहां पर रख सकें। गाय रखने वाली जगह पर कुछ और चीजों की जरूरत होती है, जैसे कि उस जगह पर गाय के रहने के लिए केवल ऊपर से शेड किया हुआ छोटा छोटा घर बना दे, जो कि चारों तरफ से हवादार हो। जमीन चिकनी और हल्की ढलाव वाली होनी चाहिए, ताकि जब गाय पेशाब करे तो वो जमने के बजाय सीधे बह जाए। चिकनी जमीन पर गाय की गोबर को उठाने में भी आसानी होती है। आप डेयरी फार्मिंग की शुरुआत 2 या 3 गाय से भी शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप 10 गायों से डेयरी फार्मिंग शुरू करना चाहते हैं तो आपको हर गाय के पीछे एक वर्कर की आवश्यकता पड़ेगी। अगर आप 2 से 3 गायों से ही अपने बिजनेस की शुरुआत कर रहे हैं तो आपको बहुत ही कम पूंजी लगाना होगा, लेकिन वहीं अगर आप 10 या उससे भी ज्यादा गाय से अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आपको बहुत पैसे की आवश्यकता पड़ेगी। अगर आपको ज्यादा गाय से बिजनेस स्टार्ट करना है तो आप बैंक से लोन भी ले सकते हैं। वैसे भारत में कई सारी गवर्नमेंट की योजनाएं हैं और कई सारे प्राइवेट सेक्टर में बैंक हैं जो आपको लोन दे सकते हैं। अगर आप 10 या उससे अधिक गाय के साथ डेयरी फार्म का बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो आप नजदीकी बैंक में जाकर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दर्शकों, ये तो थी डेयरी फार्मिंग शुरू करने से पहले कुछ आवश्यक जानकारियाँ। दोबारा फिर से हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।